हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमित और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मियोनो के माइक को आप घर पर कैसे रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, ये मेरा एक मियोनो का A03 माइक है और इस माइक में जो प्रॉब्लम आ रही है वो ये है कि ये नॉइस कैप्चर कर रहा है विदाउट बैकग्राउंड नॉइस के। मतलब मेरे बैकग्राउंड में कोई भी नॉइस नहीं है, उसके बाद भी ये नॉइस को पकड़ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, चलिए मैं बताता हूँ। दोस्तों, ये माइक वैसे तो काफ़ी अच्छे माइक हैं जो कि नॉइस को कम कैप्चर करते हैं और इसलिए ये अधिकतर यूट्यूबर इसी माइक को यूज़ करते हैं। ये मेरे पास XLR केबल है और मैं आपको अपने लैपटॉप में कनेक्ट कर कर बताऊंगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। चलिए, तो मैं इसको सबसे पहले लैपटॉप में कनेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों, देख सकते हैं आप, मैंने ये लैपटॉप में अपने कनेक्ट कर दिया है। अब मैं इसे अपने ऑडासिटी में रिकॉर्डिंग कर कर बताता हूँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं जो ये डिस्टॉर्शन आप बीच में देख रहे हैं, ये विदाउट बैकग्राउंड नॉइस के आ रहा है। मतलब यहाँ पर सिंपल सी लाइन होनी चाहिए थी, पर ये ऐसा नहीं है। और जबकि मैं पहले ये कनेक्ट करता था तो ऐसा कुछ भी नहीं होता था। मैंने अपने दूसरे लैपटॉप में और पीसी में भी कनेक्ट करके देखा है और यही प्रॉब्लम मुझे देखने को मिल रही है। मैंने XLR केबल भी चेंज करी और इसके बाद भी यही सेम प्रोसेस थी। चलिए दोस्तों, तो मैं आप सबसे पहले इसको खोल लेता हूँ। इसको खोलने के लिए सिंपल सा इसमें एक नट होता है जो कि घड़ी की उल्टी दिशा में खुलता है, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज आपको हल्का सा फोर्स लगाकर इसको खोल लेना है। ये देखिए, ये हल्का सा फोर्स लगाएंगे और इसके बाद ये खुल जाएगा। अभी खोलने के बाद इसके बाद ये मेटल बॉडी का है और देखिए इसमें थ्रेड है। ये सिंपल थ्रेड से कसा जाता है। और अभी मैं इसको कवर आपको ओपन करके बताता हूँ कि इसके अंदर है क्या। चलिए देखिए, ये इसमें सिंपल सा PCB है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, जिसमें कुछ SMD कैपेसिटर और IC लगी हुई है जो कि नॉइस कैंसिलेशन के लिए बनाई गई है। आप देख सकते हैं इसमें प्लस माइनस स्पीकर वायर है। मैंने स्पीकर को भी चेक किया है और SMD से जो रेजिस्टेंस और कैपेसिटर लगे हैं साथ में, उनको मैंने चेक किया है मल्टीमीटर से, वो प्रॉपर सही है। अगर वो शॉर्ट होते तो मुझे मल्टीमीटर में पता चल जाता। तो ये सब कुछ सही है और माइक मेरा काम कर रहा है, लेकिन हल्का सा नॉइस विदाउट बैकग्राउंड नॉइस की ये कैप्चर कर रहा है। ऐसा क्यों? तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, मेरी PCB पे भी कोई डस्ट नहीं है। अगर PCB या SMD रेजिस्टेंस के बीच में डस्ट होती है तो ऐसा भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी PCB बिल्कुल क्लीन है। और अगर यहाँ आपकी PCB क्लीन ना हो तो आप एल्कोहल की मदद से या फिर पेट्रोल की मदद से कॉटन लेकर इसे साफ कर सकते हैं और इसे क्लीन ज़रूर कर लें अगर आपको लगता है कि आपकी PCB गंदी है। क्योंकि SMD के कुछ एयर के मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि सॉर्टिंग की प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, जिसके कारण हमारा माइक्रोफोन में नॉइस आ सकता है। तो अभी मैंने नोट किया कि इसके XLR केबल में कुछ गंदगी लगी हुई है। मतलब कि पिन आउट जो है, फीमेल और मेल जैक में दोनों में थोड़ी सी गंदगी मुझे दिख रही है जो कि कार्बोनाइज है। मतलब कि प्रॉपर तरीके से कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है और वह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैंने कॉटन और सिंपल सा मैच बॉक्स का एक तीली लिया है और मैं एल्कोहल की मदद से इसको क्लीन कर लूँगा। मैंने रुई को, एल्कोहल को मैं पहले से भिगो कर रख लिया है, ये देखिए। और आपको सिंपल इस तरह से अपने XLR केबल की पॉइंट में इस तरह से क्लीन कर लेना है। दोस्तों, इस तरह से क्लीन करने से होगा ये, अगर कहीं भी बैड कांटेक्ट हो रहा होगा, और हो सकता है, आई होप ये बैड कांटेक्ट की वजह से ही हो, क्योंकि एक माइनर है और ये बैड कांटेक्ट की वजह से ही है। अगर आपके में मेजर नॉइस आता है तो आप PCB को सबसे पहले क्लीन कर लें एल्कोहल से। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एल्कोहल का ही यूज़ करें और आप उससे क्लीन करें। और अगर अल्कोहल नहीं मिलता है तो आप पेट्रोल से भी क्लीन कर सकते हैं। अभी मैं इसे क्लीन कर लेता हूँ, देखिए। क्योंकि अगर प्रॉपर तरीके से कांटेक्ट नहीं बनेगा तो साउंड प्रॉपर तरीके से बैकग्राउंड नॉइस
कैंसिल नहीं करेगा। अभी देखिए मैं इसका कवर लगा लेता हूँ क्योंकि मेरी पीसीबी बिल्कुल क्लीन है, और मैं कवर इसलिए लगा रहा हूँ ताकि गलती से मैं पीसीबी को डैमेज ना कर दूँ। ये काफ़ी पतली पीसीबी है, बहुत ही इसकी थिकनेस कम है। चलिए तो मैंने ये इसका कवर लगाकर इसका चक नट जो है, ये नट जो है वो कस लेता हूँ। ये देखिए ये घड़ी की सीधी दिशा में आपको कसना है, यानी कि क्लॉकवाइज आपको इसे टाइट कर लेना है। चलिए अब इसके जो फीमेल जैक के पॉइंट है इनको भी मैं कॉटन से क्लीन कर लेता हूँ। ये देखिए आपको इस तरह से इसको क्लीन करना है, और क्लीन करने के बाद ये प्रॉब्लम जो है आपकी 100% श्योर है हूँ मैं कि ये आपकी चली जाएगी। अगर आपके में काफ़ी ज़्यादा नॉइस है तो आप अपनी XLR केबल को चेंज कर ज़रूर देखें, क्योंकि मेरे केस में BM800 जो मैंने यूज़ करता था उसमें भी ये प्रॉब्लम क्रिएट हुई थी, जिसमें मेरी XLR केबल के टर्मिनल पर कुछ गंदगी थी और इसके कारण मैंने XLR केबल चेंज करी और वो नॉइस कैंसिलेशन की प्रॉब्लम उसमें भी सॉल्व हो गई। तो देखिए अभी मैंने इसको भी क्लीन कर लिया है और ये मेरा माइक्रोफोन भी क्लीन हो गया है। ये A03 है और आजकल A04 चल रहा है, लेकिन ये मेरे पास काफ़ी टाइम से है। काफ़ी अच्छा माइक है, लो प्राइस में काफ़ी अच्छा माइक है ये, इसलिए मैं इसे ही यूज़ कर रहा था। अभी देखते हैं, अभी मैं इसको जो है आपको कनेक्ट कर कर पीसी में बताऊंगा। अगर आपको माइक्रोफोन से संबंधित कोई भी क्वेश्चन करना हो तो आप मुझे कमेंट में कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए मैं इस वीडियो को इस 3.5mm जैक को कनेक्ट कर लेता हूँ। ये मैंने अपने लैपी में इस तरह इसको कनेक्ट कर लिया है, देख सकते हैं आप। और ये देखिए मैं विदाउट फैंटम पावर की यूज़ करता हूँ, काफ़ी अच्छा वर्क करता है। अभी देखिए मैंने इसको रिकॉर्डिंग चालू किया है और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर नॉइस नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ प्लेन सिंपल सी लाइन आ रही है। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर ये वीडियो अच्छी लगी दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स को ये प्रॉब्लम फेस करनी ना पड़े। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।